चलो दोस्तों देखते हैं आखिर किस देश का पेप्सी सबसे कड़वा है। तो सबसे पहले इस चाचा जी के मुंह में पाकिस्तान का सबसे गंदी फेनाटा और मेंटोस की 2 गोली एक साथ डाला जाता है। तो ये चाचा इसे निगल नहीं पाते और कंपटीशन को हार जाते हैं। और जब इस पागल लड़की के मुंह में जापान का सबसे कड़वा स्प्राइट और मेंटोस की 2 गोली एक साथ डाला जाता है तो ये पागल लड़की भी इसे निगल नहीं पाती और कंपटीशन हार जाती है। और अब बारी है इस चालाक लड़का का। आपको क्या लगता है दोस्तों, ये चालाक लड़का हमारे इंडिया के कोका कोला और मेंटोस निगल पाएगा या नहीं? लेकिन उसे देखने से पहले दोस्तों, अगर आप लोग इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करते हो तो आपको रास्ते में 500 का नोट मिलेगा। तो प्लीज सभी लोग वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करो और कमेंट में अपना नाम लिखो। और लास्ट में दोस्तों आप लोग देख ही सकते हो इस चालाक लड़के ने इंडिया के कोका कोला और मेंटोस को बड़े आराम से निगल जाता है।